हेलो, नमस्ते। मैं सुषमा जैन, सम्यक चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, क्या आपने कभी गुड़ और अदरक को इस्तेमाल किया है? क्या आप जानते हैं कि अदरक और गुड़ के अंदर 1000 तरीके के विटामिन कैप्सूल, 1000 तरीके के विटामिन पाउडर, 1000 तरह की टैबलेट्स या 1000 तरह के सिरप के बराबर पावर होती है। यदि आप अपनी थकान को दूर करना चाहते हैं या स्टेमिना को बढ़ाना चाहते हैं या अपनी इम्यूनिटी बढ़ाना चाहते हैं तो गुड़ और अदरक को साथ खाने से मिलने वाले बहुत ही अद्भुत फायदों के बारे में। दोस्तों, गुड़ और अदरक ये दोनों इंग्रेडिएंट्स न सिर्फ अपनी क्वालिटीज के लिए जाने जाते हैं बल्कि इन्हें साथ में इस्तेमाल करने से ये और भी ज़्यादा फायदा देते हैं। यह एक ट्रेडिशनल रेमेडी है जिसका इस्तेमाल हमारे देश में बहुत समय से होता आया है और आज भी बहुत सारे लोग इसका इस्तेमाल करते हैं। तो वीडियो की शुरुआत करते हैं कि यह कॉम्बिनेशन आपके लिए कितना फायदेमंद हो सकता है, इसे कैसे तैयार करना है, इस्तेमाल कैसे करना है। यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। गुड़ और अदरक को साथ में मिलाकर खाने से भोजन का पाचन आसानी से हो जाता है। अदरक पाचन एंजाइमों को उत्तेजित करता है जिससे भोजन का पाचन आसानी से होता है। इसमें इन्फ्लेमेटरी गुण होते हैं जो सूजन और दर्द को कम करते हैं। अदरक में एंटीऑक्सीडेंट और एंटी माइक्रोबियल क्षमता को बढ़ाते हैं। अदरक बलगम को पतला करता है और खांसी को कम करने में मदद करता है। गले की खराश को कम करने में भी मदद करता है और गुड़ में प्राकृतिक मिठास होती है जो शरीर को तुरंत ऊर्जा देती है। गुड़ में आयरन भरपूर होता है। गुड़ पाचन को सुधारता है और कब्ज से राहत देता है। खून की कमी को पूरा करने में मदद करता है। अब देख लेते हैं दोनों चीजें एक साथ मिलकर आपके शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता को मजबूत करते हैं, पाचन संबंधी समस्याओं को दूर करने में मदद करते हैं। दोस्तों, इनके फायदे जानने के बाद आपके मन में यह सवाल जरूर आ रहा होगा कि इन दोनों का सेवन कैसे करना चाहिए। तो आप पहला तरीका तो आप अदरक और गुड़ की चाय बनाकर पी सकते हैं। अदरक और गुड़ की चाय बनाने के लिए आप 1 इंच का टुकड़ा और 2 कप उबलते हुए पानी में डालें। फिर हल्की गैस करके उसे 2 मिनट तक उबलने दें। फिर उसमें 1 से 1.5 चम्मच गुड़ कूट कर मिला दें और चाय पी लें। और दूसरा तरीका, अदरक और गुड़ की छोटी छोटी गोलियां बना लें और दिन में 2 बार चूसें। गुड़ और अदरक की गोलियां बनाने के लिए आप अदरक और गुड़ बराबर मात्रा में ले लें और गैस पर एक पैन में थोड़ा सा घी डालकर गर्म होने के लिए रख दें। फिर इसमें कद्दूकस किया हुआ अदरक डालकर पकाना शुरू कर दें और गैस हल्की ही रखनी है, गैस तेज नहीं करनी है। फिर इसमें आप चूरा किया हुआ गुड़ या गुड़ को फोड़कर डालें ताकि वह अच्छे से पिघल जाए। इसे आप अच्छे से हिलाते रहें। जब आपका गुड़ पूरा पिघल जाए तो आपको सेम कंसिस्टेंसी मिल जाए तो आप एक प्लेट में घी लगाकर रख लें। गुड़ आपको रेड वाला ही लेना है, सफेद वाला न लें क्योंकि उसमें सोडा ज्यादा होता है। जब पैन घी छोड़ने लगे तो समझ लेना कि गुड़ और अदरक पक चुका है। अब गैस बंद कर दें और जिस प्लेट में आपने घी लगाया हुआ है यह गुड़ और अदरक का मिश्रण इस प्लेट में डाल दें। थोड़ा ठंडा होने के बाद आप इसकी छोटी छोटी गोलियां बनाकर रख लें और ये गोली आपको दिन में 2 बार खाना खाने के बाद
खा सकते हैं। ये गोली आपको सिर्फ पाचन में ही नहीं बल्कि उन सब चीजों में फायदा करेंगी जो मैंने आपको इस वीडियो में बताए हैं, वे सब आपको मिलेंगे। दोस्तों, गुड़ और अदरक का यह नुस्खा लेते हुए आपको कुछ बातों का ध्यान रखना भी जरूरी है। तो सबसे पहले तो कोई भी चीज ज्यादा लेने से उसके फायदे आपको कम मिलते हैं बल्कि नुकसान ज्यादा हो जाते हैं। इसीलिए ये गुड़ और अदरक का नुस्खा भी खाना खाने के बाद ये गोली 2 से 3 गोली एक बार में खानी है, इससे ज्यादा नहीं। और यदि आप डायबिटिक हैं तो आपको यह नुस्खा इस्तेमाल नहीं करना है, और यदि करना है तो सोच समझकर डॉक्टर की सलाह लेकर करें। दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि यह वीडियो आपको पसंद आई होगी। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। अपना ध्यान रखें, फिर अगली वीडियो में मिलेंगे। स्वस्थ रहें, मस्त रहें।